श्री 27 जैन संघ बोरीवली द्वारा मुंबई के बोरीवली कोरा केंद्र ग्राउंड में श्री पार्श्व पद्मावती महाभक्ति म्यूजिक मंत्र कार्यक्रम का भव्य आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में जैन समाज के लोग भारी संख्या में उपस्थित होकर डॉक्टर कुमार चैटर्जी द्वारा प्रस्तुत इस विशेष प्रोग्राम का आनंद लिया। इस भव्य कार्यक्रम का आयोजन स्नेहल ए शाह, भरत एस शाह, वीरेंद्र एम शाह ने किया था। इस समारोह में उत्तर मुंबई लोकसभा सीट से महायुति के प्रत्याशी पीयूष गोयल के पुत्र ध्रुव गोयल पहुंचकर मतदान की अपील की। भाजपा सांसद गोपाल शेट्टी ने जैन समाज के लोगों के कार्यों की खूब सराहना की। कांग्रेस इंडी गठबंधन के प्रत्याशी भूषण पाटिल भी जैन समाज के इस कार्यक्रम में पहुंचे और जैन समाज के लोगों के सहयोग की सराहना करते हुए कहा कि मैं भी जैन समाज का दामाद हूँ क्योंकि मेरी धर्म पत्नी जैन समाज की बेटी है। श्री 27 जैन संघ बोरीवली द्वारा प्रेरित म्यूजिक मंत्र प्रस्तुत श्री डॉक्टर कुमार चटर्जी श्री पार्श्व पद्मावती महाभक्ति ना कार्यक्रम में उपस्थित अपने बताना जैन संघ ना करता करता एवं स्नेहल भाई, डॉक्टर बिपिन भाई जोशी, अशोक भाई, अतुल भाई, भरत भाई, धवल मोरा, अन्य बदा जैन भाई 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 अन्य भाइयों उपस्थित भूषण पाटिल हूँ सब तो पहला तो स्नेहल भाई ने खूब खूब शुभेच्छा आपू छू। भक्ति ना मार्गे समस्त जैन समाज ने लईने આગળની યાત્રા કરશો એવી અપેક્ષા વ્યક્ત કરું છું અને ખાસ કરીને બોરીવલીની ઉત્તર મુંબઈમાં અનેક જૈન સંઘો દ્વારા આવા ધાર્મિક કાર્યક્રમ સમય સમયમાં આપ આયોજન કરો છો। કાર્યક્રમ પછી સવારે 6-7 વાગે હોય કે રાતના પછી 9-10 વાગે હોય જૈન સંઘ જૈન સમાજનું સંખ્યા જોતા બને છે, એટલે બીજા કોઈ સમાજના કાર્યક્રમમાં તો લોકો આવે નહીં આવે ચિંતા કરવી પડે। જૈન સમાજનું વિશેષતા એ છે કે ધાર્મિક કાર્યક્રમ હોય તો બધું કામ બાજુમાં મૂકીને આપ બહુ લગનથી અને મનથી કરો છો, એટલે અને આવા બધા કાર્યક્રમનો લાભ મને બી મારા રાજકીય જીવનમાં 32 વર્ષ મળ્યા છે અને 27 સંઘના હોય કે પછી અનેક સેવાભાવી લોકોનો સાથ સહયોગ અને આશીર્વાદ મળ્યું છે અને આ બોરવલી નો આ પવિત્ર ભૂમિ ઉપર આવા કાર્યક્રમ ભવિષ્યમાં બી આપ કરતા રહેશો એવી અપેક્ષા વ્યક્ત કરું છું। સંઘનું એક વાક્ય છે, સબ સમાજ કો સાથ લઈ આગે બઢતે જાણા, એટલે બધા જૈન સંઘને સાથે લઈને આગળ વધો અને આપણે એટલા ભાગ્યશાળી છે કે અને હું ખાસ કરીને એ દૃશ્ય મેં મારા નજર સામે જોયું છે। આપ સૌના માધ્યમથી મને જૂના પાર્લામેન્ટમાં બી કામ કરવાનો મોકો મળ્યો અને નવા પાર્લામેન્ટમાં બી કામ કરવાનો મોકો મળ્યો। ભગવાનને કદાચ પહેલાથી ખબર હશે, પડી ગયો હશે કે ગોપાલભાઈ હવે આ લોકસભામાં નહીં આવે, એટલે મોદી સાહેબે જલ્દી જલ્દી ફટાફટ નવું પાર્લામેન્ટનું ઓપનિંગ કરીને એમાં બી મને કામ કરવાનો મોકો આપ્યો। આ વાતનો ઉલ્લેખ એટલા માટે કરું છું કે આ વાત હું ક્યારે બી મારા જીવનમાં નહીં ભૂલીશ કે દેશના વડાપ્રધાન પાર્લામેન્ટમાં, મને ખબર નથી કે મારા પહેલા આવું કંઈક બન્યું હશે તો, પણ મોદી સાહેબે જૂના પાર્લામેન્ટમાં બી મારા નજર સામે મિચ્છામી દુક્કડમનો ઉચ્ચાર કર્યો હતો અને આ નવા પાર્લામેન્ટમાં બી મિચ્છામી દુક્કડમનો ઉચ્ચાર કર્યો હતો, એટલે એવા વડાપ્રધાનના નેતૃત્વમાં આપણે બધા મળીને દેશને આગળ વધારીએ। દેશને આગળ વધારો એટલે દેશમાં રહેનારા 140 કરોડ લોકોને આગળ વધારવા જેવું છે અને આવા શુભ પ્રસંગે આપે મને બી બોલાવ્યા, રેલી પૂરું કરીને મેં આવ્યો, અમર શાહનું મને ફોન આવ્યો તો હું ભૂલી જવાનો હતો, એટલે હા કારણ સવારે 9 વાગ્યાથી રાતના 10 વાગ્યા સુધી આ 45 ડિગ્રી ટેમ્પરેચરમાં ફરવાનું એટલું હા એટલું ઇઝી નથી, પણ હું આવી ગયો એટલે મને બહુ સમાધાન છે। આપ સૌને ખૂબ ખૂબ શુભેચ્છા, ધન્યવાદ, ભારત માતા કી જય। આ બેઠે હુએ સુનિલ બાપના, દિનેશ શાહ, સભી દિનેશ શાહ અમારે, સભી રાઈટ વાલે અમારે, યોગેશભાઈ લખાની, आपने कहा कि बोरीली बोरीली सर में अभी आपने कितने जो स्लीपिंग पिन खाते हैं, इतने एक दो निकले, क्यों
बोरीवली भूमि की एक पवित्र है, पवित्रता है। यहाँ में यहाँ से जन्म देकर, जन्म से मैंने देखा 27 संघ का डेरा सर है। वहीं पे वजीरा पे जाओ तो गणेश जी का पूर्व प्राचीन मंदिर है, स्वयंभू गणेश जी का मंदिर है। और बोरीवली ईस्ट में जाओ तो मोटा अंबाजी का मंदिर है, और यहाँ आओ तो अंबाजी धाम है। इसलिए बोरीवली का सब सुखी है और इसमें भेदभाव नहीं, कुछ नहीं है। अरे मारी वाइफ पण जैन छे, वो जैन नो जमाई छू। और मारी सासू मा एमके मा टीचर हता, नलिनी बेन सेलवानिया। तो मुझे, मेरे लिए सब परिचित चेहरे हैं। हाँ, मैं जैन धर्म जो है, मेरे घर पे नवकार मंत्र होता है, मेरे मंदिर में महावीर स्वामी की प्रतिमा है, रोज पूजा होती है। तो जैन धर्म अहिंसा को मानने वाला, और मैं 32 साल से कांग्रेस की सिपाही की तरह काम करता हूं, क्योंकि महात्मा गांधी ने अहिंसा का मंत्र दिया था, अहिंसा के राह पे चलने वाले बोला था, और हम अहिंसा के राह पे चलने वाले सिपाही है, और हमको निस्वार्थ रूप से सेवा करने का मंत्र दिया है, उसी तरह हम चलते हैं। और बोरीवली एक कहूंगा सही में, सभी लोग मिलजुल के रहते हैं, कोई भी पक्ष का हो, हमने देखा है। और खास करके मैं आप जैन बहनों का, सभी मेरे भाई और बहनों का शुक्रिया अदा करता हूँ। कोई भी पूजा हो, कोई भी प्रसंग हो, आप मुझे हमेशा बुलाते। पहले के 27 संघ के भाईलाल मामा जी, तो सालों से हमारा पारिवारिक संबंध है, तो ऐसे सारे मेरे दोस्त मेरे चेहरे सामने है नजर में। तो हरीश भाई जैन हमारे ऋषभ राज के, सभी चेहरे सामने दिखते तो नाम याद आते हैं। तो मैं सबको धन्यवाद देता हूँ, यहाँ बुला के जो मान सम्मान दिया, आभारी ऋणी हूँ। और मैं आपके समाज के लिए कुछ भी काम आऊ तो मेरे लिए वो बहुत बड़ा मान सम्मान होगा। तो यहाँ बुला इसलिए धन्यवाद। जय जिनेन्द्र। बोरीवली के जो 27 संघ है उनकी खूब खूब मैं अनुमोदना करता हूँ। स्नेहल भाई शाह, भरत भाई शाह, अतुल भाई शाह, मैं जिन जिन का नाम लूँ उतना कम है, बट मुझे भगवती की भक्ति करके बहुत आनंद आया। और भगवती की एक एक मंत्र में इतना ताकत है, इतना शक्ति है कि होनी को अनहोनी कर देवे, अनहोनी को होनी कर देवे। जय जिनेन्द्र। थैंक यू। बहुत बढ़िया कार्यक्रम हुआ है। देखिए, हमारे स्नेहल भाई ने, अतुल भाई ने और डॉक्टर कुमार चटर्जी ने इतनी बढ़िया बात बताई है, और आज का इस प्रोग्राम का सबसे बड़ा उदाहरण है इतनी जनता, जैन समाज की इतनी जनता ने अपनी एकता दिखाई है और पार्श्व पद्मावती माता की भक्ति की एकता दिखाई है। इसके लिए मैं पहले तो पूरी जनता का आभार व्यक्त करूंगा, उसके बाद में आज के प्रोग्राम को सफल बनाने के लिए स्नेहल भाई ने हमें जो साथ और सहकार दिया, हम उनके आभारी है, और सबसे ज़्यादा आभारी है हम डॉक्टर कुमार चटर्जी के, जो कि विश्व में जैन धर्म के लिए अनेकों प्रोग्राम करते हैं और भक्तामर से, नमोकार मंत्र से और माँ पद्मावती की भक्ति से अनेकों रोगों का निराकरण करते हैं। इसलिए मैं डॉक्टर कुमार चटर्जी का भी आभार व्यक्त करूंगा। हमारे अतुल भाई की तो बात ही अलग है, उनके मुखारबिंदु में सरस्वती है, ऐसे अतुल भाई का भी हम आभार व्यक्त करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। काफ़ी संख्या में बोरीवली की जनता यहाँ पर उपस्थित। देखिए, कुमार भाई चटर्जी ने यहाँ पर जो मंत्रों का अपने मधुर वाणी द्वारा और अपने बहुत ही क्लासिकल वे में उन्होंने जो प्रस्तुत किया, ये पूरा भक्तिमय वातावरण इन्होंने यहाँ खड़ा किया। इससे एक मैं जरूर कह सकता हूँ कि विज्ञान को भी, साइंस को भी यह सोचना पड़ेगा कि इन मंत्रों द्वारा आपके असाध्य रोगों का भी निवारण हो सकता है। और ये सिर्फ जैन के लिए नहीं है, ये जैनेतर प्रजा के लिए भी है। इसका लाभ हर कोई कौम इसका उठावे। मैं यही लोगों से प्रार्थना करूंगा कि इस मंत्र द्वारा अपने कोई भी रोगों का अगर निवारण हो सकता है तो आप कोशिश कर सकते हो, और जैन और जैनेतर प्रजा इसका लाभ ले सकते हैं। ये हमारे जैन धर्म में महामहोपाध्याय ईश्वर जी महाराज साहब ने एक श्लोक में पूरे जिन आगम का सार, सर्व शास्त्रों का सार बताया है कि सार में तन्मया लब्धम श्रुताब्धेर अवगहनात् भक्तिर भागवती बीजम परमानंद संपदाम। मतलब पूरे जिन शासन का जो सार है वो परमात्मा की भक्ति है। आज पूरा साइंस ने बहुत आगे प्रगति किया है, मन दुरुस्ती तंदुरुस्ती के लिए आज साइंस के पास कोई दवाई नहीं है, वो दवा मंत्र थेरापी में है। डॉक्टर साहब ने अल्जाइमर्स, कैंसर्स वगैरह बहुत सारे रोगों को आज मंत्र की थेरेपी से दूर किया है। हमारी भक्तामर की 41वीं गाथा है, वो 1000 ऑन्कोलॉजिस्ट डॉक्टर फॉरेन के अंदर
उनको FDA ने, अमेरिका की FDA ने उसको रजिस्टर किया है और मान्यता दी है कि जब ऑपरेशन होता है तभी वो 41वीं गाथा आप स्मरण करेंगे तो ऑपरेशन बहुत अच्छी तरह होता है, संपन्न होता है। तो मंत्र एक शब्द वर्गना पुद्गल की टैबलेट्स है, जब आप क्रॉसिन खाते हैं तो बुखार निकल जाता है, वैसे ये मंत्र बोलते हैं, तो मंत्र के चेंटिंग से भी हमारे शरीर के अंदर जितने भी रोग है वो सब रोग दूर होते हैं और आत्मा का कल्याण शीघ्र ही होता है, यही आज का संदेश है। धन्यवाद।